और देखता हूँ कितना बचा है। अरे अभी तो बहुत टाइम है, और सो लेता हूँ थोड़ा। अरे यार देखता हूँ अभी बहुत टाइम है। अरे अभी तो बहुत टाइम है यार। चलो अब देख लेता हूँ अब टाइम हुआ कि नहीं। और 11 बज गए। चलिए चंपा पहलेगी। चंपा मैं आ गया। थोड़ा तुम्हारी दुकान पर। अरे चंपा थोड़ा सी तो लेट हुआ हूँ। 8 बजे से मैं ये सारी नूडल्स बेच रही हूँ, तुम बस क्या सोते रहो। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दो।